हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल एंसेंट हर्बल रेमेडी। फ्रेंड्स, आज हम हिमालय इंडिगो के बारे में चर्चा करेंगे। इस प्लांट को हिंदी में काली कांठी, काठी, सकना, सकीना और कश्मीरी में कांचू, कंचू और नेपाली में साखिनो और मध्य प्रदेश में गिरकोली और उत्तराखंड में सकीना और सगीना बोला जाता है। और वहीं पंजाब की बात करें तो पंजाब में मुट्टू बोलते हैं। और इसका साइंटिफिक नेम इंडिगोफेरा हेटेरेंथा है। ये एक पर्णपाती झाड़ी वाला पौधा होता है और ये फैमिली फैबेसी मटर कुल के अंतर्गत आता है। हिमालयन इंडिगो एक छोटा या बड़ा झाड़ी के रूप में होता है। तो अभी आप ये देख रहे हैं, इसमें ये फ्लावर भी आए हुए हैं। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और अगर हम इस पौधे की ऊंचाई की बात करें तो ये अलग अलग वैरायटी के अनुसार 2.5 मीटर से 10 मीटर तक लंबा हो सकता है। और इसकी जो शाखाएँ हों चमकीली सफ़ेद रोई या बालों से ढकी होती हैं। ये आप देखिए, अपनी शाखाएँ आप इसकी देख रहे हैं, ये वो चमकीली दिखाई दे रही है। रोई या बालों से ढकी हुई होती है। कहीं कहीं पर देखिए, आप इतनी पैच भी दिखाई दे रहे हैं आपको। वैसे भी जो इसका प्लांट है, इसमें रोए पाए जाते हैं, हल्के रोए की पत्तियों में भी होते हैं जो दिखाई नहीं देते हैं। और अगर हम इसके फूलों की बात करें तो इसमें फूल हल्के बैंगनी और गुलाबी रंग के 2.5 से 5 सेंटीमीटर लंबे स्पाइक जैसे गुच्छों में उत्पन्न होते हैं। यहाँ देखिए, ये स्पाइक जैसे जो गुच्छे बने हुए हैं, इसमें इसके ये फूल उत्पन्न हो रहे हैं। देखिए, टैप से होते हैं। और जो इसकी कलियाँ जो होती हैं तो ये खिलती हैं, तो इससे नया फूल बनाते हैं। ये देखिए, आप देख रहे हैं, नई कली है ये। इसमें अभी इसमें ये फ्लावरिंग टाइम चल रहा है। इस पौधे की पत्तियाँ यौगिक और बहुत परिवर्तनशील होती है। या देखिए, कंपाउंड नहीं पाई जाती हैं इसमें ये। और ये पत्तियाँ अंडाकार, जो इनका पर्णफलक होता है, आप देख पा रहे हैं, ये अंडाकार होता है। हिमालयन इंडिगो हिमालय में और भारत में झारखंड, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, नेपाल, भूटान, चीन, बांग्लादेश, वर्मा, तिब्बत, पाकिस्तान तथा अन्य देशों में समुद्र तल से 1500 से लेकर 3000 मीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है। उत्तर पश्चिमी हिमालय का नेटिव प्लांट है। जो ये मूल निवासी है, ये उत्तर पश्चिमी हिमालय का है। इंडिगोफेरा की ये प्रजातियाँ ज़्यादातर झाड़ियाँ होती हैं जो कि स्वभाव से एक वर्षीय या बहुवर्षीय हो सकती हैं। लेकिन जो यहाँ भी प्लांट देख रहे हैं आप, ये बहुवर्षीय होता है। और अभी ये छोटा है, ये बड़ा होता है, 7 से 10 मीटर तक की ऊंचाई का हो सकता है। इंडिगोफेरा हेटेरेंथा की खेती एक सजावटी पौधे के रूप में प्राचीन काल से ही की जा रही है। पुरातन काल से इसकी सजावटी पौधे के रूप में खेती की जा रही है। और एक खासियत बताएं हम आपको इसकी लकड़ी या काष्ठ की, तो इसकी लकड़ी बहुत ही कठोर और मजबूत होती है। और ये पौधा कमर्शियल यूज भी रखता है। कई प्रजातियाँ विशेष रूप से जैसे इंडिगोफेरा विक्टोरिया और इंडिगोफेरा स्पिटिकोसा डाई इंडिगो का उत्पादन करने के लिए उपयोग की जाती हैं। इंडिगोफेरा विक्टोरिया इंडोनेशिया की स्थानीय
स्थानीय रूप से तारूम या नीला के रूप में जाना जाता है। इंडिगो डाई का इस्तेमाल लगभग 15,000 साल पहले से मिस्र में भी किया जाता था। इंडिगो टिक्टोरिया प्लांट को नीली के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस पौधे की पत्तियों से स्पेशल टेक्निक के द्वारा ब्लू डाई प्राप्त की जाती है। ये प्लांट नील रंजक का मूल प्राकृतिक स्रोत है। तो हमने ये बताया आपको जो वैरायटी है इंडिगोफेरा टिक्टोरिया के बारे में। अगर हम बात करें औषधीय महत्व के बारे में, तो सकीना या काली काठी अपने आप में बहुत औषधीय महत्व भी रखता है। और सकीना या काली काठी के अर्क व जड़ों के कई भागों का खांसी या अगर किसी को छाती में दर्द है तो उसमें और आंतों के सूजन में दवाई के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसके काढ़े का उपयोग मुख्यतः खांसी के उपचार में किया जाता है। वो जब इसका काढ़ा बनाते हैं या जो इसके प्रायोजंग हैं बॉडी पार्ट्स मेडिसिनल यूज में, वो सभी आते हैं। बसंत ऋतु में सकीने के फूलों या कलियों का आना आरंभ होता है। देखिए बसंत काल चल रहा है अभी, तो इस समय इसमें फूलों और कलियों का आना शुरू हो जाता है। और अगर आपको हम उसकी एक खास बात बताएं तो इस प्लांट की ये फूल और कलियों से सब्जी, चटनी, पराठे और रायता भी बनाया जाता है। और हमारे उत्तराखंड में बहुत साल पहले से ही, या हम कहें पुरातन काल से ही, इस प्लांट का औषधीय और एडिबल की तरह इस्तेमाल किया जाता है, कि दवा तो इससे बनाई ही जाती है और इससे बहुत से खाद्य व्यंजन भी बनाए जाते हैं। तो एडिबल यूज भी रखता है। और ये सभी जो व्यंजन इससे बनाए जाते हैं, जो हमने आपको बताया, जैसे सब्जी, चटनी, पराठे, रायता, तो ये व्यंजन बहुत ही पौष्टिक और विटामिन्स और मिनरल्स से भरपूर होने के साथ साथ स्वादिष्ट और जायकेदार भी होते हैं। तो आप इससे जो व्यंजन बनते हैं उनका सेवन भी आप जरूर करें, कि ये फूल जो कि सीजनल में भी प्राप्त होते हैं। जैसे अभी इनका फ्लावरिंग सीजन चल रहा है, तो आप इनकी जो डिश होते हैं उनका भी इस्तेमाल करें, क्योंकि ये फूलों का जो टाइम रहता है लगभग 1.5-2 महीने तक रहता है। तो इस बीच में आप इनका व्यंजन के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं, तो मार्केट में भी उपलब्ध हो जाते हैं। या घर के आसपास भी अगर आप देखें कहीं, तो आपको ये प्लांट मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, ये प्लांट अभी फ्लावरिंग कर रहा है, इसमें फ्लावर आ रहे हैं देखिए। तो इसमें पे पर्णपाती पतझड़ वाला पौधा होता है, तो इसकी पत्तियां भी अभी कुछ पत्तियां इसकी गिरी हुई हैं, ये देखिए। अब इसमें नई पत्तियां आएंगी। तो फ्रेंड्स, आज आपने हिमालयन इंडिगो के बारे में जाना। आपको अगर हमारी वीडियो में दी जा रही जानकारी अच्छी लग रही हो, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।